वो लड़का फूल सिंह उस नौटंकी के बाग में पहुंच जाता है। जाके मालन तो राम राम करी। मालन कहने लगी कौन? अक मालन एक परदेसी हूं। समाज में इसे जंतु भी हैं। एक डाकी माल्टा का पौआ मारे यो बड़ मना रहा। देख जो चप्पल के जरिए है। आजा आगा जा बैठ जा। दांत भी से जनो रसोई का जंगला है। बाड़ी के पेटे के बांध डाल दे दो। डाला का तो ईसा मानस पाक रहे बरातारी हो गांव में बाज के बस काप लटकेगा। दूसरा बालक ने लटकन दे। ओए तू नहीं लटकेगा मारा रही है। छाती फूक आगरे की डाला का। जाके मालन तो राम राम करी। मालन कहने लगी कौन? मालन एक परदेसी। परदेसी किस तरह है? मालन मानस दो ही चीजा मांग रहे। क्या मैं कह तो किसी रिश्तेदारी में और कह किसी खटक में। परदेसी तेरे के खटक से एक बार नौटंकी तो नहीं मिलवा दे। ओ परदेसी चला जाड़े तो मारा जाएगा तू भी और मारी जाएंगी मैं भी। इब शाना मानस होगा तो दिमाग तक काम लेगा। फूल सिंह ने सोची फेरी में बात बना कोन्या। मारा गोज में हाथ और काट के सोने की मोहर सरपी पकड़ के मालन का हाथ मालन के हाथ पर टेक दी। इब मालन एक बार तो उस मोहर सरपी का नहीं देख ले। अरे एक बार ध्यान उड़े चलिया जा कदे तेरा कोरड़े लग गए। उड़े नुकन लगे मालन नगदा नगदी दामा में के दो कहो सरी रोज कामना बनया करे कोई मौका हो सरी। मालन जीत का हो पानी दाना उड़े तो पड़े से जरूरी जाना। अरे यो गया बखत हाथ आना बड़ा औखा हो सरी रोज कामना बनया करे कोई मौका हो सरी। नलवा दे नवली परदेसी तना दिखते नहीं हार बनाने लग रही हूं। नुकन लग गया हार तो मैं बना दूंगा जब घर में कोई अतिथि आ जाए उसके लिए खाना बना कर। सजनो वह मालन तो खाना लेने चली गई और उस फूल सिंह ने इतना गजब का हार बनाया। इतना गजब का हार बनाया जब लेके मालन उस हार ने नौटंकी के पास पहुंची तो देखते हार ने नौटंकी नुकन लगी। मालन हार किसने बनाया? अगजीमन ने बनाया ना। तू रोज एक लड़ी का हार बना करती यो 9 लड़िया का हार से झूठ ना बोले। डर गई मालन कदे तेरे कोरड़े लाग गए। नवली जी मेरी बाणजा बहू ने बनाया। ये बाणजा बहू की जगह बाणजू बैठे नुकन लगी तड़के तेरी उस बाणजा बहू नड़े लिए ये जाके वह मालन फूल सिंह ते नुकन लगी परदेसी आखा बेरा तो तनीब लगेगा क्या तय जब तने मर्दा ने तो जनाना बनना पड़ेगा। इतनी बात कह दे परदेसी एकदम खड़ा होया। नुकन लगा मालन तेरी मेरी जयराम जी की। नुकन लगी परदेसी नहीं जयराम जी की नहीं चालना पड़ेगा। एक बात के द्वारा पकड़ कर मालन का हाथ और वो फूल सिंह क्या कहता है? दादा लक्ष्मी चंद की रागनी जिसी रूत उसी रागनी क्या कहता बोला? री मालने बादल पाड़ेगी हेरी री मेरी काची असनाई बेहुदी मेरा नेग बिगाड़ेगी हेरी बरसन में हो
क्यों मेरा वैसे बड़ी मुश्किल से ये की रखा क्यों मेरा वैसे इन कड़वे बोला कि शेल मेरा पार लकाड़ेगी आची असनाई बेहुदी मेरा नेग बिगाड़ेगी मलरी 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 अरे मेरी काची असनाई बेहुदी मेरा नेग बिगाड़ेगी मलरी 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 अरे सुनी जो उनके आरे किया है गरीब खाना सजाया हमने सुनी जो उनके आरे किया हट गरीब खाना सजाया हमने बड़ी खुशी हो है जी मारे बूढ़े नौजवान ये नाड़ मार मार के रागनी गलिया बोले है ना और सुना है एक बड़ी खुशी और हुई कैलाश प्रधान जी इनके साथ आए शेगावत साहब ये भी रागनिया के बड़े शौकीन हैं शौकीन तो के ये तो कलाकार ही हैं हमारी तरह इनका भी परिवार कलाकारी में रहा एक बार जोरदार तालियों के साथ भाई साहब का स्वागत कीजिए सतीश शेखावत साहब ओहो सॉरी मेरे कई बार क्यों है कंटिन्यू प्रोग्राम चल रहे हो ना जी थोड़ी चित पे बात उतर जाती है सॉरी तीसरे नंबर पर देखना मालन के रूप का नहीं लखाया तो फूल सिंह का एकदम गुस्सा सा बनया तीसरे नंबर पर क्या कहा बोला ओ राम जी ओ बड़ा दुख दिया ओ तेरे लखन ने बड़ा दुख दी ओ सुधा बुदई जराए तेरी नींद चुराए मेरा जराई तेरी नींद चुराए मेरा मुश्किल कर दिया जीना बड़ा दुख दिया ओ तेरे लगन ने बड़ा दुख दीना हेरियो छोरा दिल ली धोरे का और खेलनिया से गोरे का यो सारा ली गोरे का और खेलनिया से गोरेगा इस परदेसी छोरे कारी मालन नक्शा झाड़ेगी मेरी काची असनाई बेहुदी मेरा नेग बिगाड़ेगी मलनरी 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 मलरी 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 बोतल पड़ेगी देव गाड़ेगी मलरी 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 वो खत लिखता हूँ वो कैसे लिखूं ये सोचता हूँ मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मैं लिखता हूँ ये कैसे लिखूं ये सोचता हूँ मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है और 100 रुपए से एक मेरे भाई ने मान सम्मान किया छोटे भाई का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं धन्यवाद आखिरी कली में देखना चौथे नंबर पे
पंडित लक्ष्मीचंद ने अपनी कविताई कैसी श्रृंगार रस से चमकाई, कैसे अच्छे बोल लगाए। क्या लिखा चौथे नंबर वाला? और नहीं है कुछ तुमसे कहना, और नहीं है कुछ तुमसे कहना, ओ जीवन साथी, जीवन साथी, ओ जीवन साथी, साथ में रहना, जीवन साथी, साथ में रहना। हेरी सुना खेते देख बाठान रेते बीच लाडान। सुना खेते देख बाठान रेते बीच लाडान। श्री लक्ष्मी चंद के हाडान किते होनी साड़ेगी, तेरी मेरी काची असनाई बेहुदी मेरा नेग बिगाड़ेगी। मरनी